बच्चों में अगर सूखी खांसी हुई है और रात को खांसी बहुत बढ़ जाती है, साथ ही साथ उसको खाना खाने से और खांसी बढ़ता है, तो बच्चे को ये अर्जेंटम नाइट्रिकम होम्योपैथिक सॉल्यूशन आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में दे सकते हैं, जिनमें कि बच्चा खांसते खांसते थक जाता है, पेट में उसको दर्द होने लगता है और वो पेट के बल सो जाता है। अर्जेंटम नाइट्रिकम जो है एक ऐसी होम्योपैथिक सॉल्यूशन है, अगर ऐसे लक्षण मैच कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप दे सकते हैं, जो बेनिफिशियल रहेगा और इफ़ेक्टिव भी रहेगा। अर्जेंटम नाइट्रिकम के पोटेंसी जो है आपके डॉक्टर बताएंगे। सो इन्फॉर्मेटिव लगे वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा।